आज मैंने दोपहर में बनाई थी आलू मेथी। बड़ी मज़े की बनती है आलू मेथी। और शाम में मैंने जो है वो टोटली रैप्स बनाए थे। तो अभी दोपहर का टाइम था और मैंने सबसे पहले प्याज जो है वो गोल्डन की, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, टमाटर डाला, नमक मिर्च हल्दी डाली। इसमें मसाले मैं थोड़े से ज़्यादा रखती हूँ क्योंकि वेजिटेबल्स में ना मसाले अच्छे लगते हैं। तो इसके बाद मैंने इसमें आलू और मेथी डाल दी है। आलू मेथी डालने के बाद इसको मैंने पहले थोड़ी देर के लिए भून लिया था अच्छे से। फिर इसमें मैंने पानी डाला और उसको गलने के लिए रख दिया था। जब ये गल गई तो इतनी इसमें से अच्छी सी खुशबू आ रही थी। आलू मेथी बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसको लास्ट में मैंने हरी मिर्च और हरा धनिया से गार्निश कर दिया था। और दोपहर को वेजिटेबल्स बनी थी तो रात को मस्त ताकि कोई ना कोई अच्छी चीज़ बने। तो चिकन मैंने लिया, उसको मैरिनेट करने के लिए मैंने उसमें नमक, ब्लैक पेपर और ज़ीरा, धनिया पाउडर, 1 अंडा, कॉर्नफ्लोर, थोड़ा-सा सोया सॉस, चिली सॉस, ये सब कुछ डाल के मैंने इसको कर लिया था मैरिनेट। और इसके बाद जो है ना मैंने इसको पकाना स्टार्ट किया। थोड़ी देर के लिए ना मैंने ऑयल में पहले चिकन को फ्राई किया, उसके बाद थोड़ा-सा पानी डाल के ना उसको मैंने पका लिया था। कॉर्नफ्लोर डालने का ये फ़ायदा होगा कि बहुत ही ना थिक सा एक पेस्ट चिकन के साथ बन जाएगा, जो काफ़ी टेस्टी लगता है। इसमें मैंने नमक और ब्लैक पेपर थोड़ा-सा और ऐड किया था। वेजिटेबल्स में मैंने इसमें बंद गोभी और हरा प्याज़, नॉर्मल जो प्याज़ होता है वो, और साथ में शिमला मिर्च और टमाटर, ये सारा कुछ डाल के मैंने जो है वो पका लिया था अच्छे से। इसकी फिलिंग जब रेडी हो गई तो मैंने रैप लिया और उसके अंदर फिलिंग डाल के उसको फ्राई पैन में थोड़ा-सा जो है वो गरम कर लिया था। इतने मज़े के ये बने थे, बहुत ही टेस्टी बने थे। बहुत पसंद आए थे सबको घर में। आप लोगों ने आज क्या बनाया मुझे कमेंट करके बताइएगा।